Hello students, welcome back to Magnet Brains. This is Swati, your English educator, and in this video we are going to continue with the 5th chapter of our English Channel Literature Reader book, which is a poem. The name of the poem is Lines Composed in a Wood on a Windy Day. अब हमारा जो पहला वाला वीडियो था उसमें we have already seen the explanation, the summary, थीम, स्ट्रक्चर, लिटरेरी डिवाइसेस एंड द पैराफ्रेज, ये सारा कुछ हम ऑलरेडी देख चुके हैं. राइमिंग स्कीम भी देखी थी हमने. तो अगर आपने वो नहीं पढ़ा है तो पहले एक बार आप विजिट कर लो उसको, क्योंकि उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स आपको समझ में आएंगे, बहुत इजी लगेंगे. क्लियर? नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द क्वेश्चन आंसर्स हियर. Answer the following questions. Where was the poet at the time of writing the poem? अब ये तो poem के नाम पे ही है. In the woods मतलब forest में. The poet was in the woods on a windy day at the time of writing the poem. अब हमें थोड़ा तो मतलब इंटेलिजेंट आंसर देना पड़ेगा ना, तो हमने एक्स्ट्रा लाइन ऐड किया. On a windy day. The poet was in the woods on a windy day while writing the poem. Next question है, what kind of mood does the poet find herself in? Poet का mood कैसा है? Throughout the poem, the poet describes her mood using various images from the nature. पूरी poem में उन्होंने अपना mood जो है वो कैसे बताया है? Nature की काफी सारी images use करके बताया है. The wild wind represents how she feels because of the advent of the storm, and the way the earth and the sea move and sway show her very being is affected by the wind. यहाँ पे वो क्या बोल रही है, जो वाइल्ड विंड है वो रिप्रेजेंट कर रही है कि वो किस तरीके से फील कर रही है. क्यों? क्योंकि उसको बहुत अच्छा लग रहा है, उसको ये जो एडवेंट है स्टॉर्म का, कि किस तरीके से वो अर्थ और सी को स्वे कर रहा है, इफेक्ट कर रहा है, वो बता रही है कि वो पूरी की पूरी इस विंड से इफेक्टेड हैं. The shining grass, the swinging bare branches of trees, the dancing leaves on the ground can be interpreted as the representations of the state of mind she is in. अगर आप कोई चीज, अगर आप बहुत ही गंदे मूड में हो, बहुत गंदे मूड में, तो आप बोलोगे अरे यार क्या कीचड़ हो रहा है, क्या पानी गिरा दिया, अरे ये क्या हो गया. लेकिन अगर आप बहुत अच्छे मूड में हो तो आप क्या बोलोगे, वाह क्या बारिश हो रही है, मुझे गाना गाने का मन कर रहा है, या मुझे चाय पीने का मन कर रहा है, मुझे पकौड़े खाने का मन कर रहा है. तो इट्स ऑल योर मूड. तो यहाँ पे जब वो बता रही है द ग्रास इज शाइनिंग, अभी किसी का मूड अच्छा नहीं है तो बोलेगा अरे क्या जोर से हवा चल रही है, आंखों में कचरा जा रहा है. लेकिन यहाँ वो क्या बोल रही है, द ग्रास इज शाइनिंग, जो बेड ब्रांचेस हैं ट्रीज के वो स्विंग कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, और जो डांस लीव्स हैं वो डांस कर रही हैं. ये सारी चीजें क्या इंटरप्रेट कर रही हैं, मतलब क्या समझा रही हैं, उनके स्टेट ऑफ माइंड को बता रही हैं कि वो किस तरीके के स्टेट ऑफ माइंड में है. The movement of the sea water also shows that the poet is rejoicing. जो वो बोल रही हैं कि काश मैं एक ओशन के किनारे में होती, ये चीज भी बताती है कि जो पोएट है वो rejoicing मतलब वो बहुत हैप्पी मूड में है. क्लियर? So जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में. What else does the poet say is aroused by the wild wind? तो पोएट तो अराउज्ड है, मतलब उसको जो है, उसकी जो सोल है वो बहुत हैप्पी है. शी फील्स लाइक डांसिंग, शी फील्स वेरी हैप्पी. लेकिन इसके अलावा और कौन सी चीज है जो बहुत एक्साइटेड है? इन द फर्स्ट स्टैंजा द पोएट एक्सप्लेन्स हर सोल इज अवेकेंड. सबसे पहला क्या है कि उनकी जो सोल है दैट इज अवेकेंड, और उनकी जो स्पिरिट है इज फ्लाइंग हाई, कैरीड अपॉन द स्ट्रॉन्ग विंड. इट अपीयर्स टू हर दैट अर्थ जो है और जो सी है वो भी अराउज्ड हैं बिकॉज ऑफ द रैप्चर बाय द वाइल्ड विंड. तो पहले स्टैंजा में उसने क्या बोला, मेरा जो सोल है और जो मेरी स्पिरिट है वो अवेकेंड है, मेरी सोल अवेकेंड है, मेरी स्पिरिट इज फ्लाइंग हाई. ये उसने पहला स्टैंजा में बोला था. और सेकंड स्टैंजा में वो बोल रही है मुझे ऐसा लग रहा है कि अर्थ और जो ओशन है वो भी जो है रैप्चर मतलब दे आर हैविंग अ ग्रेट प्लेजर बिकॉज ऑफ द वाइल्ड विंड. तो यहाँ पे आपने क्या बोला, व्हाट एल्स में क्या है, अर्थ और ओशन या सी. क्लियर? Pick out a line in the poem that suggests that the wind brings things to life. कौन सी वो लाइन है जो बताती है कि जो हवा है वो ऐसा लगता है कि वो जिंदगी ला देती है हर चीजों में. The dead leaves beneath them are merrily dancing. Dead leaves, तो वो बता रही हैं एक ऐसी चीज जिसमें जान नहीं है. Dead leaves हैं लेकिन वो भी अब डांस कर रही हैं. तो इस तरीके से वो क्या बताना चाहती है कि जो डेड चीजें हैं उसमें भी वो जो विंड है वो जान ला देती है. नेक्स्ट क्वेश्चन है,
What do the other elements of nature appear to feel? जो बाकी elements हैं nature के वो उन्हें कैसा feel हो रहा है? The long dried blades of grass tossing madly in the fast blowing wind. अब यहाँ पे क्या है, जो long dried blades of grass है they are tossing madly in the fast blowing wind. तो अब हम यहाँ पे एक एक चीज जो पोएट ने बताई है, अलग अलग एलिमेंट्स जो है नेचर के उनके बारे में बताएंगे. सबसे पहले हमने ग्रास के बारे में बताया कि वो किस तरीके से मैडली जो है वो टॉस कर रही है. फिर हम बताएंगे जो ट्रीज हैं दे आर स्वेइंग ऑल्सो, द डेड लीव्स आर डांसिंग मैडली एंड द वाइट क्लाउड्स आर हर्टलिंग अक्रॉस द स्काई. तो किस तरीके से सारी चीज़ों के बारे में हमने बता दिया कि ग्रास जो है वो स्वे कर रही है, जो बेयर ट्रीज हैं वो जो है वो मूव कर रहे हैं, जो डेड लीव्स हैं दे आर मेरीली डांसिंग, और जो क्लाउड्स हैं वो दे आर हसलिंग एंड बसलिंग इन द स्काई. क्लियर? हाउ डज द ओशन रिस्पॉन्ड टू द फोर्स ऑफ द विंड? अब ये जो इतना वाइल्ड विंड है इसमें ओशन ने कैसे रिस्पॉन्ड किया है? द माइटी वेव्स लैश अगेंस्ट वन अनदर कॉजिंग कोलोसल शावर ऑफ स्प्रे. ये जब हवा चल रही है तो ये जो माइटी वेव्स हैं, जो बड़ी बड़ी ओशन की जो वेव्स आ रही हैं वो एक दूसरे से टकरा रही हैं, कॉजिंग कोलोसल शावर ऑफ स्प्रे, जिससे बहुत बड़ा बड़ा जो है ना स्प्रे हो रहा है हमारे ऊपर. द मैड वेव्स स्ट्राइक अगेंस्ट द शोर कॉजिंग अ रोलिंग थंडर. ये जो इतनी बड़ी बड़ी वेव्स हैं जो पागलों की तरह आ रही हैं वो शोर से टकरा रही हैं, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा सा थंडर वाला शोर हो रहा है. शोर मतलब किनारे से टकरा रही हैं जिसकी वजह से शोर हो रहा है, नॉइस हो रहा है. हाउ डज द पोएट, वेयर डज द पोएट वांट टू बी? वाई? पोएट कहाँ रहना चाहती है इस वक्त? पोएट ओशन के पास जाना चाहती है. द पोएट विशेस टू बी नियर एन ओशन. क्या कहाँ जाना चाहती है वो? नियर एन ocean. The poet wishes she could see the mighty waves lashing against one another. अब ये हमने बहुत बार बोला है तो ये आपको तो याद हो ही जाना चाहिए कि पोएट क्या विश करती है कि काश मैं वो माइटी वेव्स देख पाती जो लैशिंग मतलब जो एक दूसरे से टकरा रही है, कॉजिंग कोलोसल शार, जिससे जो है बहुत बड़ा सा शार हो रहा है स्प्रे का. उसके अलावा क्या बोल रहे हैं हम? शी ऑल्सो विशेस टू सी द हाई वेव्स, और उसका मन है कि वो हाई वेव्स देखे क्रैशिंग अगेंस्ट द शोर, जो जाके किनारे से टकरा रही हैं. वो क्या चाहती हैं? वो देखें कि किस तरीके से, वो एक तो शार को फील करना चाहती हैं जो कोलोसल शार है, उसके अलावा वो जो वेव्स की आवाज होती है जब वो किनारे से टकराती हैं उस चीज को महसूस करना चाहती है, सुनना चाहती है. क्लियर? अब हम आते हैं थिंक एंड अप्रिशिएट. This is not think and appreciate, this is think and appreciate. Line composed in a wood on a windy day is a nature poem. Which aspect of nature is the poet highlighting in this poem? अब हमें मालूम है ये एक नेचर पोम है जहाँ पे आप नेचर से रिलेटेड बातें कर रहे हो. आपको इसमें नेचर का कौन सा एस्पेक्ट हाईलाइट किया गया, नेचर के बारे में क्या बताया गया है? The rapture of the earth includes the withered grass that is shining and swaying with the wind as if woken up from the death. The trees are tossing their branches, the dead leaves are rustling and dancing, the white clouds are hurrying across the skies, the waves in the ocean are lashing and foam is billowing. It is as if suddenly the earth has come alive and is welcoming the change in weather and the wonderful wind. यहाँ तो हमने पूरी क्या बातें बताई, जो जो चीजें हो रही है इन सब से लग क्या रहा है? ऐसा लग रहा है कि जैसे पूरी अर्थ जो है ना वो अचानक से जिंदा हो गई है एंड इज वेलकमिंग द चेंज इन वेदर, और वेदर में जो चेंज आ रहा है वो उसको वेलकम कर रही है. एंड द वंडरफुल विंड, तो अर्थ में जो चेंजेस आ रहे हैं, वेदर में जो चेंजेस आ रहे हैं, विंड किस तरीके से इन चेंजेस को जो है वो ला रही है, अर्थ उन सबको वेलकम कर रही है. ऐसा लग रहा है अर्थ जिंदा हो चुकी है. जो रैप्चर ऑफ द अर्थ है, मतलब ये जो अर्थ को जो प्लेजर मिल रहा है, जिस तरीके से ग्रास शाइन कर रही है, जो ट्रीज हैं वो स्वे कर रहे हैं, जो उनकी जो ब्रांचेस हैं उसको टॉस कर रहे हैं, जो डेड लीव्स हैं वो किस तरीके से डांस कर रही हैं, जो वाइट क्लोज हैं वो मूव कर रहे हैं, और जो ओशन की जो वेव्स हैं वो एक दूसरे से टकरा के फोम क्रिएट कर रही हैं, बिलोइंग मतलब जो बड़ी बड़ी वेव्स हैं. तो यहाँ पे सारी चीजें क्या बता रही हैं? एक वेदर चेंज है और अर्थ उसको किस तरीके से वेलकम कर रही है उस चेंज को, एंड इट फील्स लाइक इट्स ऑल अलाइव.
What feeling does the wind arouse in the poet? Do you think the poem reflects the poet's personality? In what way? कौन सी फीलिंग है पोएट के अंदर, क्या फीलिंग आ रही है इस विंड को देख के? द वाइल्ड विंड्स हैव फिल्ड द पोएट्स हार्ट एंड सोल विद जॉय एंड हैप्पीनेस. ये जो वाइल्ड विंड है इसने पोएट के हार्ट को और उसकी सोल को जॉय और हैप्पीनेस से भर दिया है, खुशी से भर दिया है. द पोएम इज अबाउट फ्रीडम. और ये पोएम किस बारे में है? ये है फ्रीडम के बारे में, किस तरीके से विंड फ्रीली जो है वो मूव कर रही है. इट इज अबाउट द फ्री नेचर विच इज नॉट बाउंडेड अंडर एनी रूल्स एंड इज फ्री टू स्वे, डांस, सोर एंड स्प्रेड हैप्पीनेस. ये जो है वो नेचर के बारे में कि नेचर फ्री है, नेचर को कोई पकड़ नहीं सकता, हवा को कोई रोक नहीं सकता, ट्रीज को कोई रोक नहीं सकता कि नहीं तुम मत हिलो. तो किस तरीके से वो किसी भी रूल्स में कैद नहीं है. इट्स नॉट बाउंडेड अंडर एनी रूल्स. वो फ्री है स्वे करने के लिए, डांस करने के लिए, सोर करने के लिए, हैप्पीनेस स्प्रेड करने के लिए. और इससे हमें पोएट की पर्सनालिटी के बारे में पता चलता है. पोएट की भी एक सिमिलर पर्सनालिटी है. शी वांट्स टू बी फ्री एंड हैप्पी. उसको भी फ्री रहना है, उसको भी खुश रहना है, जैसे कि नेचर चाहता है. क्लियर? अब लास्ट में है इमेजरी. अब आपको इसमें कुछ इमेजरी के लिए जो लिटरेरी डिवाइसेस हुई हैं, तो आपको कौन कौन सी इमेजेस आपके दिमाग में आती हैं जब आप ये पोम पढ़ रहे हो, ये हमें बताना है. तो हम सेम चीज़ पूरी रिपीट कर देंगे कि आपके दिमाग में क्या आता है कि ड्राइड ब्लेड्स ऑफ ग्रास कैसे टॉस कर रहे हैं और किस तरीके से ट्री स्वे कर रहे हैं. जो डेड लीव्स हैं वो कैसे मैडली डांस कर रहे हैं. वाइट क्लाउड्स जो हैं वो कैसे स्काई में मूव कर रहे हैं. और जो माइटी वेव्स हैं वो किस तरीके से एक दूसरे से टकरा रही है और एक थंडर को कॉज कर रही है. तो बस ये हम बहुत बार लिख चुके हैं, तो इसलिए आई एम नॉट अगेन एक्सप्लेनिंग यू दिस, बट दीज आर द इमेजेस दैट विल पॉप अप इन योर हेड. क्लियर? And that's it. We are done with the question answers of this wonderful poem. I hope you understood it well. So if you did, then make sure that you watch the next video, which is again a very interesting chapter. A chapter जहाँ पे बेचारे किडनैपर्स के साथ कुछ गलत हो जाता है. कौन है किडनैपर्स, किसको किडनैप करने वाले हैं, वो सब आप पढ़ोगे in our next video. And also remember, visit our website which is magnetbrainsbhopal. It would be very easy for you to find the videos there. कोर्सेस में क्लिक करके whichever class you want to go, आप बस क्लास पे क्लिक करो. जो सब्जेक्ट आपको पढ़ना है उस सब्जेक्ट पे आप क्लिक करो. सपोज यू वांट टू लर्न क्लास 7 का इंग्लिश, आप क्लास 7 इंग्लिश पे क्लिक करोगे. सारे आपके पास चैप्टर वाइज वीडियोस यहाँ पे आ जाएंगे. यू विल क्लिक ऑन द चैप्टर यू विश टू स्टडी एंड आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा. नाउ इफ यू फाउंड दिस इजी, इफ यू लाइक्ड इट, देन डू नॉट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब and share it with your friends. Thank you so much. I'll see you soon with an amazing story in my next video. तब तक के लिए take care of yourselves. Bye bye.